रथयात्रा पर बाहुड़े भिजिब ओडिशा 20 जिला को येलो अलर्ट जारी। सक्रिय है घूर्णिबलय बढ़िब वर्षा पुणी 2 दिन तांडव करिब वर्षा। राज्य में लघुचाप जनित वर्षा जारी रही विभिन्न जिले में वर्षार तांडव देखा मिलुछि। धीरे धीरे वर्षार परिमाण बढ़ुछि। गत सप्ताह लगाण वर्षा जारी रही तेज रथयात्रा समय पुरी जिले में रेकर्ड करथिला वर्षा। महाप्रभु दर्शन पर आसीथिबा लक्ष लक्ष श्रद्धालु प्रबल वर्षा भिजी रथ टाणी। तेज आउ 2 दिन पर बाहुडा यात्रा अनुष्ठित हो। गुंडीचा परी बाहुडारे मध्य भिजिब ओडिशा। हाँ दर्शक बंधु, राज्य में घूर्णिबलय सक्रिय थिबारु आसंता 2 दिन जाए वर्षा लगी रहिबो बोली अनुमान करिछि पाणीपाग केन्द्र। तेज उपकूल में वर्षा वित्पात कमी बेले उत्तर और पश्चिम में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा जारी रही। आज संभाव्य वर्षा को नहीं 20 जिला को येलो अलर्ट जारी करा दैछि। जाजपुर, मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, जगतसिंहपुर, ढेंकानाल, जाजपुर जिलागुड़िक प्रबल वर्षा होइपारे। तेबे वर्षा समय बिजुली घड़घड़ी सह 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिब। सेहीपरि आसंता काली पई उत्तर और उपकूल ओडिशार जिलागुड़िक प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी होइछि। विशेषकर सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज प्रबल वर्षा होइपारे। सक्रिय घूर्णिबलय जोगु आसंता 2 दिन पर्यंत वर्षा सतर्कता जारी करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे उपकूल ओडिशा को प्रबल वर्षा संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट, हिरांचल लाइव।